ਇਸ ਸੋਗ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੋਈ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਤਿਮ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਥੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਸੁਰੇਖ ਰਾਜ ਜੀ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਲਗਭਗ 70 ਵਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਬੂ ਫਕੀਰ ਚੰਦ ਜੋਸ਼ੀ ਅਤੇ ਮਾਤਾ ਕਮਲਾ ਦੇਵੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕੁੱਖ ਵਿੱਚੋਂ ਲੋਹੜਵੰਦੀ ਵਿਖੇ ਜਨਮ ਲਿਆ ਅਤੇ ਪਾਇਲ ਵਿਖੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੂੰ ਵਿੱਦਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ। ਪਾਇਲ ਵਿਖੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਚਪਨ ਗੁਜ਼ਰਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ PSEB ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਿੱਘੇ ਇਨਸਾਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਉੱਚਾ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਇਲ ਤੋਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜੋਸ਼ੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜੋ ਖੁਸ਼ਬੂ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਮਾਜਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਪਾਲਣ ਪੋਸ਼ਣ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨੂੰ ਖਿਲਾ ਰਿਹਾ। ਜਿੰਨੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਗਾਬੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਤਾਉਣ ਦੀ, ਸਰਦਾਰ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਜਿਤਾਉਣ ਦੀ, ਸੀਤਾ ਅਗਰਵਾਲ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਣ ਦੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਸੀਤਾ ਅਗਰਵਾਲੀ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪੱਕੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਸਨ, ਇਹ ਆਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਸਾਂਝ ਨਾਲ ਮਾਂ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗਏ, ਸੀਤਾ ਅਗਰਵਾਲ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਮਝੀ ਨਾਲ ਜਿਤਾਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਮਲੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਰਹੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਚੱਕਰ ਚੱਲਦਾ ਜੀ ਮਲੇ ਦਾ, ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਬੇਚਾਰੇ ਕਿਉਂ ਚੜੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬੰਦੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮਿਲਣਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇ ਭੈਣੋ ਤੇ ਭਰਾਵੋ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਲਗਭਗ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੱਖ ਤੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਕਹਿਣੀਆਂ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਸਲੇਸ਼ਾ ਸ਼ਰਮਾ ਦਾ ਪੰਥ ਨਾਨਕਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਲੋਹੜਬੰਦੀ ਹੋਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਲੀ ਬੇਸ ਪਾਇਲ ਹੈ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ। ਆਫਟਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਸਟੇਟ ਐਕਸਟੀ ਬੋਰਡ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ। 1980 ਤੋਂ ਅਰਬਨ ਸਟੇਟ ਫੇਜ 1 ਦੇ ਵਾਸੀ ਨੇ ਅਤੇ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਤੋਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸ ਨਾਲ ਕੁਨੈਕਟਡ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਾਣ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਹਿਬ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਸੁਲੇਖ ਰਾਮ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਸਮਾਨ ਸੀਗੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਉਸੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। 10 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡਾ ਉਦਘਾਟਨ ਹੋਇਆ ਫੇਸ 1 ਪੇ ਟਾਈਲੋਂ ਕਾ, ਜਬਕਿ ਆਨੇ ਕੇ ਯੋਗ੍ਯ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥੇ ਤਬ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੋਤੇ ਕੇ ਸਾਥ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਵਾਂ ਉਦਘਾਟਨ ਪੇ ਆਏ। ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੇਸ 1 ਕੇ ਗੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜੋ ਵੋ ਵੀ ਅੱਜ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਮੁਝੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੀ ਕੇ ਸਮਾਨ, ਚਾਹੇ ਕੁਛ ਵੀ ਕਹੀਂ ਵਾਰਡ ਮੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਤੀ ਥੀ ਯਾ ਕੁਛ ਵੀ, ਤੋ ਚਾਹੇ ਬਿਮਾਰ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਜ਼ਰੂਰ ਆਤੇ ਥੇ। ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਦੀ ਅੰਤਿਮ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਸ਼ਾਮਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਗੂੜੇ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪੁਰਾਣੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਿੰਨੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ 2-4 ਗੱਲਾਂ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਸਰਵਿਸ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਸਮਾਜ ਸੇਵਕ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਪਿਤਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਦਾਦਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਪਤੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੋ ਨਾ ਕਿ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਮਤਲਬ ਕੰਪਲੀਟ ਮੈਂ ਮੁਕੰਮਲ ਇਨਸਾਨ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਵਿੱਤਰ ਗ੍ਰੰਥ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਾਣ ਜੀ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸ੍ਰੀ ਸੁਰਦੇਵ ਰਾਜ ਜੀ ਸ਼ਰਮਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਭੇਟ ਕਰਨ ਲਈ, ਸ਼ਰਮਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਹਮਦਰਦੀ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਲਈ ਔਰ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਲਈ ਜੁੜ ਬੈਠੇ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ, ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿੱਠ ਬੋਲੜੇ ਸਾਉ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਸਮਾਜ ਸੇਵਕ ਧਰਮੀ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਭੇਟ ਕਰਨ ਲਈ ਆਏ ਹਾਂ।
एक
तस्वीर के रूप में हमारे सामने शर्मा जी निराकार हुए। यह जीव आत्मा अजर अमर है, समस्त कार्य किया आदरणीय माता जी श्री पति सुदर्शना शर्मा, सब परिवार का पालन पोषण करने वाले, धर्म में रुचि रखने वाले और देवताओं की आराधना करने वाले। जीव आत्मा परमात्मा से उत्पन्न होता है। भूतान भविष्य की वार भूय अजो नित्य शाश्वतो या पुराणों न हते हनमान शरीर। ये आत्मा अजर अमर है। आत्मा किसी काल में न जन्म लेता है न आत्मा की मृत्यु होती है। शरीर का त्याग होता है, मृत्यु शरीर की होती है, आत्मा की नहीं होती। आत्मा परमात्मा का अंश है। गीता जी में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा, वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृहाणि नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णा गण्यान् शय्याति नवानि देहि। भगवान कहते हैं अर्जुन, जिस प्रकार मनुष्य एक वस्त्र को उतार करके जब पुराना वस्त्र हो जाता है, मैला हो जाता है, उस वस्त्र को उतार करके एक नवीन वस्त्र धारण करता है, ठीक उसी प्रकार आत्मा इस शरीर को त्याग करके एक नए शरीर में प्रवेश करता है। आत्मा अजर अमर है। जिस प्रकार प्राणी का घर नष्ट हो जाए, घर जल जाए, तो वह पुनः दूसरे घर का निर्माण करता है, नए घर में प्रवेश करता है। उसी प्रकार आत्मा पुराने शरीर को त्याग करके नए शरीर में प्रवेश करता है। आत्मा अजर अमर है। आत्मा परमात्मा का अंश है। अंत मरना शरीर का है। जो संसार में आते हैं सत्कर्म करने के लिए, उनको धर्मात्मा प्राणी कहते हैं। परिवार के संयोग से, माता पिता के संयोग से धर्मात्मा प्राणी धर्म मूर्ति बनकर के, धर्म अवतार बनकर के अच्छे परिवार में जन्म लेता है। ये माता पिता के संस्कार से, कर्मानुसार ये कर्म भूमि में आता है अपने कर्मों को पूर्ण करने के लिए। किसी का पुत्र बनता है, किसी का भ्राता बनता है, किसी का जन्म लेने के उपरांत मनुष्य की योनि भी मिलती है तो वह भी दुखदायी है, जन्म से अंधा। इस प्रकार जब तक पाप कर्म खत्म नहीं होते तब तक इसको निर्मल काया नहीं प्राप्त होती। पुण्य कर्म करने से, भगवान ने कहा है पिता के पुत्र गरुण, पुण्य आत्मा पुण्य कर्म करने से, माता पिता के अच्छे संसर्ग से यह गर्भ में आता है और सातवें महीने के उपरांत भगवान की आराधना करने लगता है। माता को मैं बाहर नहीं निकलना चाहता, बाहर जाकर के माया की शक्ति आपकी माया मोह लेती है प्राणी को और वह भजन को छोड़कर, भगवान की आराधना को छोड़कर स्त्री पुत्र के लोभ में फंस जाता है। मैंने देखा है कि स्त्री पुत्र के लोभ में आकर के प्राणी स्वयं पाप कर्म करने लगता है, असत्यता के बारे में चलता है, दुराचारी हो जाता है। फिर जिन परिवार के लिए पुत्र स्त्री के लिए रिश्तेदार
स्वयं ही प्राणी को अपने कर्मों का फल भोगना पड़ता है। ईश्वर आप मुझे ईश्वर है, मैं आपके सामने प्रार्थना करता हूं निजम, और मैंने अब यह स्मरण रखना है कि मैं आपका भजन करूंगा। इस प्रकार जीवात्मा के सामने वादा करता हुआ, भगवान की छवि को देखता हुआ भगवान के सामने हाथ जोड़ करके प्रार्थना करता है, हे भगवान मैं आपके सामने वादा करता हूं मैं अब आपका भजन करूंगा। समय पूर्ण और जो भगवान की छवि यह देख रहा था, भगवान अदृश्य हो जाते हैं। भगवान के अदृश्य हो जाने पर जीव रोने लगता है और विपरीत अवस्था में चल जा करता है, भूल जाता है, और विपरीत अवस्था में कामाशक्ति होकर के विवाह इत्यादि होता है। लेकिन धर्मात्मा प्राणी की विशेषता भगवान कहते हैं, गरुड़ धर्मात्मा धर्मराज भी आए हुए उस महानुभाव का उत्तरदार। दूसरा बताया पुण्य कर्म करने वाले सूर्य भगवान की आराधना करने वाले शंकर भगवान की आराधना से फिर अच्छे कुल में आकर जन्म लेते। तीसरा मार्ग है पश्चिम का, पश्चिम मार्ग से जीवात्मा दुर्गा भगवती की आराधना करने वाले, परोपकार करने वाले माता पिता के भक्त, भगवान नारायण की आराधना करने वाले, तीर्थों में स्नान करने वाले और जिनका स्वर्गवास्तित्व हो जाता है, ऐसे जीव पुण्य आत्मा पश्चिम द्वार से धर्मराज के पुर को जाते हैं और वहां धर्म को धारण करके बहुत समय तक शुभ भोग के उपरांत फिर अच्छे ग्रह और मृत्युलोक में आकर शुभ कर्म करने के उपरांत भगवान की आराधना करते हुए संसार का सुख भोगते हैं। भगवान ने कहा हे गरुड़, मनुष्य का शरीर प्राप्त करके प्राणी को अधिक अवमान नहीं करना चाहिए, अधिक क्रोध नहीं करना चाहिए। इस शरीर पर जो ग्रास ग्रास से इसका निर्माण हुआ है, इस शरीर का कब प्राणांत हो जाए इसका कोई पता नहीं, इसलिए इस शरीर के ऊपर प्राणी को अधिक अवमान नहीं करना चाहिए। भगवान कहते हैं गरुड़, यह आयु के बारे में किसी ने कोई प्रमाण नहीं दिया, कोई निश्चित नहीं है। जल का बांधना, जल की तरंगों को उतना संभव हो सकता है, लेकिन मृत्यु के बारे में कोई भी ऐसा नहीं है जो मृत्यु का आकलन कर सके कि मृत्यु कब होगी, किस दिन होगी, किस समय होगी। दाढ़ी में लगा हुआ सुंदर लगता है, इस प्रकार जवानी होती है, और जब फूल डाली से टूट जाता है कुछ ही समय बाद मुरझा जाता है। इस शरीर को प्राप्त करके अधिक अवमान नहीं करना चाहिए। आयु का प्रमाण भगवान कहते हैं कि आयु इस प्रकार है कि बिल्ली कब चली जाए कोई भरोसा नहीं, और जिस प्रकार हम एक मिट्टी के घड़े को जल के अंदर रख दें तो धीरे धीरे जल की तरंगों के लगने से वह मिट्टी का घड़ा मिट्टी में ही परिवर्तित हो जाता है, दिखाई नहीं देता है, उसी प्रकार इस आयु का लेखा जोखा है, कब आ जाए, किस समय आ जाए। इसलिए प्राणी को हर श्वास पर भगवान का चिंतन करना चाहिए। भगवान का चिंतन करने से, भगवान की आराधना करने से, माता पिता की सेवा करने से, गुरु मंत्र का जप करने से प्राणी को सब सुख मिलता है। और पुण्य आत्मा प्राणी तभी होता है जब परोपकार करता है, होता है आत्मा सुखी होती है। भगवान ने कहा कि जो पुत्र का कर्म है वो पुत्र को अवश्य करना चाहिए। गर्भप्राण सुनना, इस प्रेत कर्म की कथा को सुनने से ब्राह्मण
अपने प्रभु को प्राप्त होता है और पुत्र को अनेक प्रकार का लाभ मिलता है। पिता की सदगति कराने से, पारलौकिक क्रिया कराने से, प्रथम षोडशी, मध्यम षोडशी, उत्तम षोडशी कराने से पुत्र पिता ऋण से मुक्त हो जाता है, पितरों के ऋण से मुक्त होकर के ऐसे पुत्र की याचना देवता भी करते हैं, मनुष्य जन्म की भी याचना करते हैं। बड़े भाग्य मानुष तन पावा सुर दुर्लभ सत ग्रंथन गावा। संत कहते हैं कि है मनुष्य का शरीर बड़े ही भाग्य से प्राप्त होता है। इस शरीर को प्राप्त करने के लिए देवता, असुर, गंधर्व सभी भगवान के चरण में प्रार्थना करते हैं कि हमें मनुष्य का शरीर प्राप्त हो जाए। लेकिन शुभ कर्मों के कारण जो प्राणी शुभ कर्म करता है, उन शुभ कर्मों के कारण ही मनुष्य की योनि प्राप्त होती है। मनुष्य की योनि की याचना देवता इसलिए करते हैं कि मनुष्य के अंदर 84 लाख योनियों में एक मनुष्य की योनि ऐसी है जिसमें मनुष्य परोपकार कर सकता है, माता पिता की सेवा कर सकता है, परिवार में सुख का वातावरण कर सकता है। और 84 लाख योनियों में इस प्रकार की कोई सुविधा नहीं है। भगवान की आराधना करना, परोपकार करना, माता पिता की सेवा करना, अतिथि का सत्कार करना, अध्यात्म को दान देना, ये दान किसी योनि में प्राणी नहीं कर सकता। आत्मा तो गौ माता के अंदर भी वही है और मनुष्य के अंदर भी वही है, कीट पतंग में भी आत्मा है, वही परमात्मा का मनुष्य है। लेकिन मनुष्य का जन्म प्राप्त करके भगवान का स्मरण, भगवान की आराधना पूजा, तीर्थों में स्नान, माता पिता की सेवा करना, परोपकार करना, भगवान की आराधना करना और अपने जीवन को सुखी में बनाना, ये कितना साथ नहीं देता। संत कहते हैं कलयुग के वरनाम अधारा सुमर सुमर नर उत नहीं पारा। भगवान ने कहा कि हे गरुड़, सतयुग में बड़े बड़े यज्ञ करने से प्राणी को फल मिलता था, त्रेता में परोपकार करने से, भजन करने से और दीर्घ काल तक तपस्या करने से जो फल मिलता था, द्वापर काल में भी भगवान नारायण की आराधना करने से, पूजा करने से फल मिलता था। लेकिन कलयुग में यह विशेषता भगवान ने बताई कि कलयुग में केवल कीर्तन करने से तीर्थों का स्मरण करता है प्रातः काल बैठ कर, ओंकार का उच्चारण करता हुआ भगवान का ध्यान करें, ब्रह्म मुहूर्त में भगवान सारग्राम जी का दर्शन करने से, तुलसी के आंगन में बैठ करके सारग्राम भगवान की आराधना करता हुआ प्राणी जग तो जाएगा, कोई न तेरा साथी साथ निभाएगा, छोड़ कर संसार जग तो जाएगा, कोई न साथी तेरा साथ निभाएगा, छोड़ कर संसार जग तो जाएगा, कोई न तेरा साथी साथ निभाएगा। चरण में
मृत्यु लोक में इस कर्म भूमि में प्राणी आता है, कर्मों का बंधन निभाना उसका धर्म है, कर्म भूमि है, कर्म को निभाना उसका धर्म। हर समय जिज्ञासा भगवान का नाम हो, कर्म करो, संसार में जीव आता है कर्म करने के लिए, उत्तम कर्म करो, लेकिन भगवान का नाम जिज्ञासा हो। ईश्वर आपने यह शरीर दिया है, यह शरीर भी आपका है, मैं अपनी जिज्ञासा पर भगवान नारायण का जप करूं। धीरे धीरे ऐसा अभ्यास करने से परिवार के बंधनों से धीरे धीरे आदमी प्राणी मनुष्य अपनी जिम्मेदारियों को अपने पुत्र को प्रदान करता हुआ, अगर पुत्र के पुत्र हो जाए, पौत्र हो जाए, तो प्राणी तीनों ऋणों से मुक्त हो जाता है, पितृ ऋण देव ऋण इनसे मुक्त होकर के अंत में वह वैकुंठ हो जाता है। इस प्रकार करने से बंधनों से मुक्त होकर के प्राणी अपने घर में ही रहकर संन्यास ग्रहण कर, भगवान कहते हैं कि हे गुरु, घर में बैठकर ही प्राणी माया को बंधनों को छोड़कर अपनी पूर्ण जिम्मेदारियों को अपने पुत्र को सौंप करके स्वयं ही अपने आप घर में रहकर आदान प्रदान को त्याग कर सब जिम्मेदारी अपने पुत्रों को देकर के मनुष्य घर में रहकर ही धर्मात्मा हो जाता है। चाहे जीवन में कितना ही अशुभ कर्म क्यों न किया हो, लेकिन वृद्धावस्था में आकर के मनुष्य को भगवान का भजन अति अनिवार्य, भगवान का चिंतन करना, घर में बैठकर ही लेना देना पुत्र करे, मैं अपने शरीर की प्रार्थना करता हूं ईश्वर, ये शरीर भी आत्मा है, परिवार भी आत्मा है, घर भी आत्मा है, और जो भी घर आते हैं ये सब आत्मा है, ईश्वर मैं अपने कर्म के अनुसार संसार में आया, अब मैं अच्छा कर्म करूं, मेरी जिज्ञासा का अपना नाम हो, और यही मेरा संकल्प है। इस प्रकार जब भी समय आएगा, वो अंत समय, वो अंतिम श्वास कौन सा है कोई पता नहीं। भगवान कहते हैं कि अंतकालीन समायुक्ता, अंतकाल में अगर जीव मेरा भजन करता हुआ प्राण त्यागता है, तो वह जीव मेरे वैकुंठ धाम को प्राप्त होता है, उसको किसी प्रकार का कोई बंधन नहीं होता, और वह यहां भी सुख भोगता है और अंत काल में भी वह सुखी हो जाता है। ऐसा प्राण किस प्रकार के बंधन में नहीं बनता। पुत्र का कर्तव्य जो होता है पिता के लिए, वह पुत्र को करना चाहिए। वत्यम सोरसी पालों के क्रिया, गरुड़ प्राण की कथा श्रवण करना, गीता जी का पाठ श्रवण करना, उससे प्राणी 10 दिन के भीतर सूतक से निवृत्त होकर के हवन इत्यादि ब्रह्म शांति करने के उपरांत प्राणी पवित्र होता है। सूतक 10 दिन के अंदर इस कलिकाल में कलयुग में सभी जातियों में सभी वर्णों में 10 दिन का सूतक निश्चित है। 10 दिन के उपरांत जन्म मरण का सूतक, उसकी निवृत्ति के लिए हवन यज्ञ कराना, ब्रह्म शांति कराना, और पिता की पांडवों की क्रिया कराना। जो पुत्र अपने पिता की पांडवों की क्रिया कराता है वह धन धान से परिपूर्ण हो जाता है। भगवान कहते हैं करो, पिता दादा परदादा इत्यादि के शुभ कर्म करने से, इत्यादि श्राद्ध करने से प्राण पवित्र हो जाता है, और पितरों का जो भक्त होता है पुत्र, वह अनेक प्रकार की संपत्ति को प्राप्त होता है, अच्छे अच्छे घर में पुत्रों का जन्म होता है। इस प्रकार इस शोक सभा में आए हुए सभी महानुभावों, समय की उपलब्धि, आज स्वर्गीय श्री सुनील राज शर्मा जी हमारे बीच में नहीं है, जो परिवार को दुख हुआ है वह भगवान इस दिवंगत आत्मा को अपने चरणों में जगह दे, जो परिवार में जो दुख हुआ है वह सहनशीलता सहन करने की सामर्थ्य दें,
मेरी परिवार में माता जी सुदर्शना शर्मा और उनके पुत्र राजीव शर्मा, कुलभूषण शर्मा और कमलकांत शर्मा, जो परिवार को जो दुख हुआ है वह दुख असहनीय है, लेकिन भगवान के चरणों में हम यही प्रार्थना करने के लिए आए हैं कि हे दीनबंधु, उस दिवंगत आत्मा को किसी प्रकार का कष्ट न हो, उस दिवंगत आत्मा को आप अपने चरणों में जगह देना, और जो परिवार को दुख हुआ है उस दुख को सहन करने की सामर्थ्य और शक्ति देना, परिवार में कुशल करना, यही भगवान के सामने विनती करने के लिए हम सभी को प्रस्तुत हुए। श्रद्धांजलि, तिलांजलि और पुष्पांजलि, पुष्पांजलि भगवान को दी जाती है। जब हम भगवान की आराधना करते हैं तो हाथों में पुष्प लेकर के वेद मंत्र बोलते हैं, ओम जजेन धनवंत देवा स्थान धर्मावे तुम्हारा श्रद्धा ते हरा महिमान सचंत यत्र पूर्वे साध्या शांति देवा। ये वेद मंत्रों के माध्यम से भगवान को पुष्पांजलि अर्पित करते हैं। तिलांजलि श्राद्ध पक्ष में जब पेट प्रेतों का हम श्राद्ध करते हैं, पूर्वजों का श्राद्ध करते हैं, श्राद्ध के समय पर तिलांजलि दी जाती है। तिलांजलि तिल से, जल से, उषा के द्वारा पितरों को प्रसन्न करने के लिए उनको तिलांजलि दी जाती है। अगर आप सभी नगर निवासी उपस्थित हुए श्रद्धांजलि देने के लिए, श्रद्धा की अंजलि, देखिए भगवान ने गरुड़ जी को इस गरुड़ प्राण के बीच में एक बहुत ही सुंदर शब्द लिखा। भगवान ने कहा कि हे गरुड़, आत्मा आत्मा का मित्र है, आत्मा आत्मा का संबंधी है। संबंध आत्मा से होता है, शरीर से नहीं होता। आत्मा वही पवित्र है, आत्मा वही अच्छी है जो एक दुखी आत्मा के पास जाकर के एक भागवत का श्लोक सुनाए, गीता जी का श्लोक सुनाए, वही आत्मा अच्छी है। जब प्राणी दुख के घेरे में आ जाता है या बीमार हो जाता है, कोई भी घटना घट सकती है, अगर दुख के समय में, बीमारी के समय में कोई भी प्राणी उस दुखी माता पिता के पास जाकर या मित्र सखा के पास जाकर उसके दुख का निवारण भगवान कहते हैं, तो उसके दुख का निवारण है गीता जी का श्लोक सुनाए, श्रीमद् भागवत का श्लोक सुनाए, भगवान का कीर्तन करें। वह दुखी जीव, वह दुखी प्राणी, माता पिता, मित्र भाई सखा कोई भी हो, उस दुख के समय में जो प्राणी ऐसे समय में भगवान का कीर्तन करते हैं, गीता जी के श्लोक सुनाते हैं, भागवत का श्लोक सुनाते हैं, तो वह सुनने वाला प्राणी जो केवल जब उसके कानों में भगवान के नाम की और भगवान के कीर्तन की, भगवान के श्लोकों की ध्वनि जाती है, तो चाहे कितना ही जीव ने पाप कर्म किया हो, लेकिन फिर भी वह पापों से निवृत्त हो जाता है। अच्छा मित्र, अच्छा सखा, अच्छा भाई बंधु, अच्छा पुत्र वही है जो अंतकाल में दुख के समय में भगवान का कीर्तन करवाए, उसी प्राणी को पुण्य आत्मा कहते। भगवान ने कहा कि हे गरुड़, मनुष्य के अंदर ऐसी कोई सामर्थ्य नहीं है, चाहे वह सारी उम्र क्यों ना पाप कर्म किए हो, बुरी संगति में फंस गया हो, पाप कर्म करता रहा हो, लेकिन अंतमति सुमति अंतकाल में अगर भगवान का नाम जिज्ञासा आ जाए
तो अर्जुनम केशवम राम नारायण कृष्ण दामोदर वासुदेव का जिज्ञासा पर उच्चारण हो जाए या कोई भाई बंधु उसके पास बैठ करके हरि कीर्तन करता रहे तो धीरे धीरे भगवान के नाम सुनने से उस प्राणी के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं, समस्त दुख नष्ट हो जाते हैं। संत कहते हैं कि मनुष्य का जन्म लेकर के प्राणी को परोपकार करना चाहिए, माता पिता की सेवा करने से बढ़कर और कोई तीर्थ नहीं है, कोई धर्म नहीं है। जिसने माता की सेवा की, माता सबसे पहला गुरु है। मनुष्य का शरीर प्राप्त करके माता निर्माता भवती, वेदमंत्र कहते हैं माता ही एक मनुष्य का निर्माण करती है, अच्छा पुत्र माता ही देती है और मनुष्य का जन्म किसी भी प्रकार से असंभव है। माता की सेवा करना, माता के चरणों की सेवा करना, माता ने गर्भ में 9 महीने रहकर जीव को एक अच्छा इंसान बनाया, पढ़ाया लिखाया। सबसे पहला गुरु हमारी माता है। माता की सेवा करने वाले, पुण्य कर्म करने वाले, चाहे कहीं तीर्थ हो न हो, लेकिन वृद्धावस्था में माता पिता की सेवा को शास्त्रों के सबसे उच्च कोटि बताया। संत कहते हैं अपने दुखों में रोने वाले मुस्कराना सीख ले, अपने दुखों में रोने वाले मुस्कराना सीख ले, दूसरों के दुखों में आंसू बहाना सीख ले, अपने दुखों में
इस शोर शराब विच आई हुई गुरु प्यारी साध संगत जी श्री जय श्री राम जी अज आप के साडे वड्डे भरा सन उन्होंने अंतम श्रद्धांजलि देने लिए इतने एकत्र पाए हैं। सुलेख राज शर्मा ने अज तो लगभग 70 वर्ष पहला बाबू फकीर जंज जोशी और माता कमला देवी की पवित्र कुख विचों लोहड़वती विखे जन्म लिया आते पायल विखे इन्हां दी नूं विद्या प्राप्त हुई। पायल विखे इन्हां दा बचपन गुजरिया उस तो बाद इन्होंने अपनी जिंदगी की शुरुआत PSEB दे विच नौकरी दा शुरू की। बहुत ही निके इंसान जिन्होंने मैं कदे किसी नाल उच्चे बोलता नहीं देखिया उन्होंने पायल तो लुधियाने आके अपने जोशी परिवार के जो खुशबू से उसनों लुधियाने दे विच भी समाजिक तौर पर काम करते हुए अते अपने परिवार का पालन पोषण करते हुए बहुत ही अच्छी तरह समाज दे विच उस खुशबू को खिला रहा जिसकी महकदा ना अज असीं इस तरह महसूस कर रहे हैं जो कि सारे लोग उस समाज दे विच इत्थे आए हैं। ये उन्होंने किए हुए कर्मों का अते समाज नाल जुड़े होने का ही एक रिश्ता से जिस करके कि अज इन्ना बड़ा इकट्ठ उन्होंने अंतम श्रद्धा फुल भी भेंट करन दी गया है। उन्होंने तीन बेटे रजीव शर्मा जी कुलभूषण शर्मा जी अते कमलकांत शर्मा जी जो कि वो भी समाज दे विच अपना कारोबार करते हुए अपने पिता जी का अते अपने दादा जी का नाम रोशन कर रहे हैं। उन्होंने अपने मौत नूं टालिया नहीं जा सकता एक अटल सच्चाई है परंतु अज जो समाज किस पासे वध जा रहा है उस बारे मैं थोड़े नाल दो गल्लां जरूर करांगा। अज पिता दे नाल माता दे नाल इस गल दे लई लड़ाइयां जरूर हुंदियां हन कि तुसीं उस बेटे नूं इक बिघा ज़्यादा देता उस नूं कोठी देती इस गल दीआं लड़ाइयां हुंदियां परंतु इस लई कोई नहीं लड़दा कि माता मेरे कोल रहेगी पिता मेरे कोल रहेगा मैं उहदी सेवा करांगा। अज लोड़ है सानूं इस परिवार तों कुछ सीखण दी कि जिस तरह इन्हां दे पिता नूं बिरध आश्रम जाण दी लोड़ नहीं पई असें भी श्रद्धा के रूप के यही कसम खाई है कि माता पिता की सेवा करांगे क्योंकि असें सरवण कुमार के औलाद हाँ। सरवण कुमार जिसने कि अपने माता पिता को महंगे बिठा के तुसीं सारे ही जानते हो किस तरह तीर्थ यात्रा कराए सन असें उन्होंने वो साढ़े पूर्वज सन ना कि असें उन्हें अंग्रेजों के पाए पूर्णा से चलना है जो कि हाए मम्मा हाए डैडा कह के बस इस तो अगे नहीं चलते। शाबाश है इस परिवार ने जिन्होंने अपने पिता की सेवा की असीं धनवादी हाँ समाज धनवादी है इस परिवार का कि इसने एक चंगेरी दी। मैं तो हमेशा कहा करता हाँ कि जेकर कोई बिरध आश्रम हटाना है तो उसने लिए मेरे को चंदा जरूर ले जाओ परंतु बिरध आश्रम बनाने के लिए मेरे को चंदा लैन ना आओ क्योंकि साडा एक कल्चर नहीं है साडा है सुभाव नहीं है ना ही साढ़े बजुर्गों ने इस तरह किया ना ही असीं करांगे कि अपने बजुर्गों को बिरध आश्रम भेजिए। शाबाश है इन्हां दे साडी भजाई सुदर्शना शर्मा जो कि मेरी माँ बराबर है मैं उसने भी बहुत इज्जत करता हाँ अत्यास करता हाँ कि बच्चे उन्हें उस माता की भी अपने पिता की तरह बहुत ही अच्छे तरीके नाल सेवा करनगे। अज इत्थे बहुत सारे बुलारे एकत्र होए हैं परंतु मैं बहुत जने तो माफ़ी मंगता हुआ बेनती करांगा सरदार निहाल सिंह जी नूं जो कि माइक ते अगे शरदा दे फुल भेट करनगे। सरदार बहादुर सरदार निहाल सिंह जी राम जी मेरा मतलब है ये मेरे दोस्त 40 साल बड़े प्यारे इन्हें मेरी सदा 4-5 दिन के महल के कई मंत्री आ गए मेरे हाथ 1985 साड़ी चोन हुई है महल के एक्स्ट्रा चोन MLA की हुई जो साढ़े इलाके चोन हुई उस सरदार जीत सिंह बेदी जो पिछले रह सकते हैं वो प्रधान थे उन्होंने सियादा का सरदार सतदेवा साहब की साक्षा नाल इन्होंने सनातन धर्म मंदिर चलाएगा दीर थैंक यू उसकी नींह रखी है संघानी अगवाई हुई ये पहले बंदे हैं इन्हें अपने बंदे साथ में आके उन मंदिर अर्ध तेर बनवाया है ये बंदे इन्ने बड़े बली बंदे हैं जो महल की चोन का मसला आया असं ये सोचा भी आर असमान बना इन्हों से कुछ विचारधारा चुके बिगड़े मैं इन्होंने चरणों से गया मेरे मित्र मैं भी आप मान साहब ने प्रधान करा इन्होंने सहम दी पर एक भाईचारक स्थान चकना से उस तो बाद साढ़े महल सामने एक पार्क से उत्तर मुंडे बड़े बुजुर्ग आ के बड़े खेड़े हैं बड़े खंभा वाले हैं मेरे बड़े दुख सर इन्हों का बच्चा श्री राम
ਸਾਧ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਸੀ ਉਹ ਜਾਗਰਾਤਾ ਗਾਉਂਦੇ ਸਨ ਹਰ ਸਾਲ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁੰਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹ ਪਾਰਕ ਨਹੀਂ ਬਣ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਵਧੀਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਪਾਰਕ ਬਣੇਗਾ। ਉਹ ਸਹਿਮਤੀ ਨਾਲ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਅਰਮਾਨ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਪਾਰਕ ਬਣਿਆ। ਉਹ ਸਰ ਬੀਬਾ ਸੁਨੀਤਾ ਅਗਰਵਾਲ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਾਲ ਮਹੱਲਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਪਾਰਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਇੰਨੇ ਵਧੀਆ ਬੰਦੇ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿੰਨੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਗਾਬੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਦੀ, ਸਰਦਾਰ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਚਲਾਉਣ ਦੀ, ਉਹ ਸੁਨੀਤਾ ਅਗਰਵਾਲ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਦੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਸੁਨੀਤਾ ਅਗਰਵਾਲ ਜੀ ਦਾ ਮੱਦਾ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪੱਕੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਇਹ ਆਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਏ। ਅਸੀਂ ਸਾਂਝ ਨਾਲ ਮਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਾਲ ਗਏ ਸੁਨੀਤਾ ਅਗਰਵਾਲ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਮਝੀ ਨਾਲ ਜਿਤਾਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਮਲੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਰਹੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਚੱਕਰ ਚੱਲਦਾ ਨਹੀਂ ਮਲੇ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਤੱਕ ਕਿਉਂ ਚੜੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬੰਦੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮਿਲਣਾ ਬਹੁਤ ਆਨੰਦ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਬਲਬਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣੀ ਦੋਸਤੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੁਹਾਡੇ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਮਾਜਿਕ ਭਾਈਚਾਰਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸਰਦਾਰ, ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸ਼੍ਰੀ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੌੜਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਮਾਈਕ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਸਮੂਹ ਭੇਟ ਕਰਨਗੇ। ਕੁਲਦੀਪ ਕੌੜਾ ਜੀ, ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇ ਭੈਣੋ ਤੇ ਭਰਾ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਲਗਭਗ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੱਖ ਤੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਕਹਿਣੀਆਂ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਸਲੇਸ਼ਾ ਸ਼ਰਮਾ ਦਾ ਪੰਥ ਨਾਨਕਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਨੋਟਬੰਦੀ ਹੋਈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਲੀ ਬੇਸ ਪਾਇਲ ਹੈ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ। ਆਫਟਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਸਟੇਟ ਐਕਸਟੀ ਬੋਰਡ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ। 1980 ਤੋਂ ਅਰਬਨ ਸਟੇਟ ਫੇਜ 1 ਦੇ ਵਾਸੀ ਨੇ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਬੋਰਡ ਤੋਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸ ਨਾਲ ਕੁਨੈਕਟਡ ਹੈ। BJP ਨਾਲ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਨੈਕਸ਼ਨ ਸੀ, ਪਰ ਜੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਦਮੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਲਈ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਆ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜ ਕੇ ਉਸਦਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ, ਉਸਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਲਈ, ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਏਰੀਏ ਵਿੱਚ ਗੌਰਮੈਂਟ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਕੂਲ ਹੈ, ਉਹ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਬੀਅਰ ਫੈਕਟਰੀ ਨੂੰ ਸਪੋਂਸਰ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਸਿਹਰਾ ਮਿਸਟਰ ਸੁਰੇਸ਼ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ। ਬੀਅਰ ਫੈਕਟਰੀ ਵਾਲੇ ਉਸ ਸਕੂਲ ਦੇ ਗਰੀਬ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੱਥ ਰਾਣ ਨਾਲ ਬਾਇਕ ਮਦਦ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਜੋ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਹਾਸਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਅਰਬਨ ਸਟੇਟ ਫੇਜ 1 ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਪਾਰਕ ਆ ਜਿਹਦੀ ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਹੇ, ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਤੱਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੀ। ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਉਸ ਪਾਰਕ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਆਦਮੀ ਕੁਝ ਸਾਥੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਮੋਹਰੀ ਰੋਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਰਿਹਾ। ਜੋ ਵੀ ਪਾਰਕ ਵਿੱਚ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਗੋਜ਼ ਟੂ ਸੁਰੇਸ਼ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ। ਬਾਕੀ ਸਾਡੇ ਏਰੀਏ ਵਿੱਚ ਨਵੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਬਣਨੀਆਂ ਹੋਣ ਤਾਂ ਵੀ ਸੁਰੇਸ਼ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਉੱਤੇ ਆ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹੀਏ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਗਲੀ ਜਿੱਥੇ ਭਾਗੋ ਨਹੀਂ ਖੜੀ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਸੁਰੇਸ਼ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਦੀਵਾ ਜੋਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਿਵਾਰਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਵਾ ਸਪੈਸਟ ਵਿੱਚ ਫਿਰੀ ਸਨ। ਤਿੰਨੇ ਪੁੱਤਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਛੇ ਨੇ। ਜੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕਰੀਏ ਸਾਗਰ ਪੁੱਤਰ 31 ਹੋਇਆ। ਸਾਗਰ ਪੁੱਤਰ ਵਰਗੇ ਪੁੱਤਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ, ਪਰ ਸਾਗਰ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੇ ਮੁਤਾਬਕ ਵੀ ਇੱਕ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋ ਗਏ। ਸੁਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਲਈ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਨਾਲੋਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਚੰਗਾ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਵੇ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਲਈ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਸੁਪੁੱਤਰ ਕਿਹਾ। ਪੁੱਤਰ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ,
ਸਾਰੇ
बुजुर्ग मेरे का कहो भी पिता इस केस तक हो गए जो मैं फर्स्ट तो लेकर टेंथ तक इन्होंने बेटे नाल पढ़िया बहुत ही ज्यादा इन्होंने नेड़े रहने का मौका मिलया बहुत अच्छे इंसान था इस दुनिया से चले जा सारे परिवार ने सारे सारे समाज ने बहुत बड़ा घाटा है इस घाटे को पूरा नहीं किया जा सकता पर गुरु महाराज ने कि किसी का वसनी है जिन्हें स्वस्थ पूंजी उस सच्चे पातशाह ने सब बख्शी होने समाज पर लेके जाना उन्होंने पत्नी मेरी माता जी उन्होंने भी मैं इन्हें बेटिया सारे इन्नी गुजारिश करूंगा कि वो तो बस समाप्त मां को देने कई बार होंगे कि आप कमा करा सोचे हुए बहुत बड़ा सिद्धा सही जा रहा है बहुत बड़ी दुखदाई होता है इंसान के लिए घाटा एक नहीं है पत्नी भी सब तो बड़ा घाटा होता है सारे बच्चों की मेरी तो गुजारिश है गुस्सा जी कि सारे बच्चे वो तो बस समाप्त मां को देन ताकि उन्होंने दुख जोड़ा है घटाया जा सके क्योंकि हर धारी रखिए आप दुख मंडा सकते हैं घटा सकते हैं इन्हें शब्दों हिम्मत आ जाती है वाहेगुरु जी का खालसा श्री वाहेगुरु जी की फतह बड़े ठीक कर दी सरदार जसपाल सिंह प्यासुरा ने कि बॉक्स लेख राज जान के नाल एक बहुत बड़ा खला पैदा हो गया है जिसनों पूरा होने के बहुत समय लगेगा उस तो पूरा सिर्फ उन्होंने औलाद कर सकती है उन्होंने उन्होंने नाम रोशन कर सकती है अच्छे काम करके जिस तरह के हम कह रहे हैं होर अच्छे काम कर यही साड़ी परमात्मा अगर प्रार्थना है बेनती है बहुत सारे आदरणीय सत्कारित सज्जन इतने बैठे हैं जिन्होंने इस परिवार के नाल बहुत सांझ है परंतु मैं परिवार वालों से अपने वालों हाथ जोड़ के माफ़ी चाहवागा उन्होंने पासों कि मैं उन्होंने वक्त नहीं दे सकेंगा मैं माफ़ी चाहवागा बहु प्रेम सागर जी अग्रवाल कौंसलर साहब तो दलजीत सिंह जी भोला कौंसलर जी तो पाल सिंह जी गरेवाल जी कौंसलर साहब तो रविंद्र वर्मा जी एक्स कौंसलर जी तो सुखदेव सिंह जी कौंसलर तो उन्होंने मैं माफ़ी चाहवागा मैं माफ़ी चाहवागा सरदार कुलवंत सिंह जी प्रधान जो कि नगर कौंसल सानेवाल दे उन्होंने तो भी माफ़ी चाहवागा मैं माफ़ी चाहवागा श्री रामलाल जी शर्मा ब्लॉक कांग्रेस प्रधान सानेवाल जी तो इन्हों सब तो मैं माफ़ी चाहता हुआ बेनती करेंगा सरदार रणजीत सिंह जी ढिल्लों के माइक पर आके वो अपने श्रद्धा सुमन भेंट करेंगे सरदार बहादुर साहब रणजीत सिंह जी ढिल्लों बहुत ही पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ जी की हाजिरी में बहुत ही सत्कार शख्सियत श्री सुरदेव राग जी शर्मा उन्होंने श्रद्धा से सत्कार भेंट कर ली शर्मा परिवार नाम धरती प्रकट कर ली और परम पिता परमात्मा के चरणों में बेनती कर ली जुड़ बैठे गुरु रूप गुरु प्यारे सतसंग जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह जय श्री राम अज आप बहुत ही मिठ बोलड़े सौ सुहा समाज सेवक धर्मी इंसान को श्रद्धा से सत्कार भेंट कर ले आए हैं मेरे तो पहला सारे ही बुलारिया ने उन्होंने जीवन बारे उन्होंने सेवा बारे उन्होंने सर्विस के दौरान जो सेवा की थी उसके बारे बहुत विस्तार से जानकारी दी बहुत घट ऐसे इंसान आते हैं जिन्हें उन्होंने जाने तो बाद शोभा की जा सकती शर्मा जी इन्हों का आशीर्वाद लैन का मैं भी अवसर प्राप्त है बहुत बार इन्हों मिलने का मौका मिलया हर बार बड़ी निम्रता के नाल प्यार दे नाल आशीर्वाद दे के अपने इलाके की कोई गल कोई समस्या इन्होंने साझी कर जिस तरह दसाया गया भी मंदिर का निर्माण कराने मोहरी पार्क बनाने मोहरी महल दिया समस्यावान हल कराने मोहरी महल के जो कोई समस्या कोई घरेलू झगड़ा आ जाए और हल करने मोहरी जाने आप कह सकते एक परफेक्ट इंसान सन कंप्लीट इंसान सन उन्होंने जान का बहुत व्डा घाटा जिते परिवार को पिया मैं समझता नहीं समुचे इलाके घटा ਅਤੇ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਅੱਜ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਰਾਵਟ ਆ ਗਈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਆਖੀ ਹੋ ਗਏ ਮਨ ਗੁਰਵੇ ਬੈਠੇ ਪਰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੰਭਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁੜਤੀ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲੀ ਜੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਕਿੱਥੋਂ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਣ ਲੱਗੀ ਇਹ ਲੱਗਣ ਲੱਗੀ ਮਾਤਾ ਦੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਤੋਂ ਮਾਤਾ ਦੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਸ਼ੁਭ ਜਿਹੜੇ ਖਿਆਲ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਜ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ
ਬਿਰਧ ਆਸ਼ਰਮ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਘਨੌਣੀ ਗੱਲ ਅੱਜ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਮਨੁੱਖ ਆ, ਅੱਜ ਦਾ ਸਮਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਕੋਈ ਸਮਾਂ ਸੀ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੋ ਦੋ ਚਾਰ ਚਾਰ ਛੇ ਛੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਲਣ ਪੋਸ਼ਣ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਰੇਖ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡਜਸਟ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਚੇ ਅਹੁਦਿਆਂ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਪਰ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਮੁਨਕਰ ਹੋ ਗਏ, ਆਖੀ ਹੋ ਗਏ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਘਨੌਣੀ ਅਤੇ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਆ। ਪਰ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ, ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਇੱਕ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਦੇਸ਼ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੇਵਾ। ਸਾਨੂੰ ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਖੋਜਦਾਨ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ 68 ਤੀਰਥਾਂ ਦੇ ਸਮਾਨ ਨੂੰ ਫਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਘਾਟਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ, ਪਰ ਜੋ ਆਪਣੀ ਫੁਲਵਾੜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੋ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ, ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਅਗਾਂਹ ਵਧਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਆ। ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਫੁਲਵਾੜੀ ਛੱਡ ਕੇ ਗਏ ਨੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਇਸ ਦੁੱਖ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰੀਕ ਹੁੰਦਾ, ਔਰ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਸਥਾਨ 'ਤੇ, ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਸਮਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ਣ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ, ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਤਰਫੋਂ, ਔਰ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜੀ ਦੀ ਤਰਫੋਂ, ਵਿਛੜ ਚੁੱਕੀ ਆਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਭੇਟ ਕਰਦਾ। ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ। ਧੰਨਵਾਦ ਸਰਦਾਰ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਢਿੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੀਮਤੀ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਪਾਇਲ ਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਜਮਪਾਲ ਸਿੰਘ ਸੁਲੇਖ ਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਲਈ ਕੁਝ ਮਾਇਆ ਦਾਨ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਹੈ ਪਾਰਕ ਟੰਕੀ ਵਾਲਾ ਲਈ 31,000 ਰੁਪਈਆ, ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਲਈ 31,000 ਰੁਪਈਆ, ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਅਰਬਨ ਅਸਟੇਟ ਫੇਸ 1 ਲੁਧਿਆਣਾ ਲਈ ਵਾਟਰ ਕੂਲਰ, ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਲਈ 5100 ਰੁਪਈਆ ਅਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਲਈ 5100 ਰੁਪਈਆ, ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਮੰਦਰ ਫੇਸ 1 ਲਈ 5100 ਰੁਪਈਆ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਦਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਜਿਹਨਾਂ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਿਆ ਹੋਣਾ ਉਹ ਤੋਂ ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦਾ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਚਾਹ ਦਾ ਲੰਗਰ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਆਰਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਦਾ ਲੰਗਰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਹੁਣ ਆਰਤੀ ਕਰਦੇ। ਜੈ ਓਮ ਸ਼੍ਰੀ ਪਰਮਾਤਮਨੇ ਨਮਃ। ਰਸਮ ਪਗੜੀ ਕੇ ਲਈ ਜੋ ਆਏ ਹੈ ਕਿਸ ਮੇਰੇ ਰਾਮ।
हाँ जी हाँ जी
आ गया था सामने माता Thank you.